अभी आप हमारे पास देख रहे हैं ना, ये 3 रोटेटर आती है। इसमें क्या होती है कि ऑलरेडी ये दूसरी तरफ बसेगी इंजन, ये आप उसका 2 पुराने इंजन है, ये इसका न्यू इंजन है जो कि ये हमारे पास रिपेयर किया है। तो ये हो गया है क्या, देखिए अगर ये इसका बोर है ना, ये सीज हो गया। ये साइड अच्छा है, ये साइड सीज हो गया। ये आप देख पा रहे हैं कि दोनों पिछले दोनों का अच्छा है। तो डिफरेंट क्या हो गया कि कस्टमर का कंप्लेन था कि भैया हमने इसको एक ही दिन यूज किया, एक दिन में ही वो आपने किसको खत्म था। तो ये क्या हो गया कि देखिए एक साइड है ना, अगर ये हमारा है इनलेट, ये है आउटलेट, क्योंकि ये एग्जॉस्ट का एरो है ना मार्किंग, ये हमारा हो गया एग्जॉस्ट, ये हमारा इनपुट, मतलब ये कि कार्बन साइड का आता है जो PNSO। अगर इधर से सीज हो गया इनलेट से, तो क्या हो गया कि डस्ट वगैरह चल जाता है ना कार्बोरेटर में, तब वो इधर आता है ट्रबल। अगर ये आपका बैक साइड में है तो आपको 2TL नहीं मिक्सिंग की, इसके लिए ऐसा ये सीज हो गया। तो इस प्रकार इसको ये विदाउट 2TL को ये रनिंग किया, इसके लिए बोर सीज हो गया। इसमें क्या है कि ये तो दोनों अच्छा है, लेकिन क्या हो गया कि इसमें 2TL ज्यादा हो गया। मैक्सिमम 1 लीटर का 40 ml 2TL मिक्सिंग करना है। अगर आप उसको कम करेंगे तो भी प्रॉब्लम, ज्यादा करेंगे तो भी प्रॉब्लम। इसके लिए हमको मीडियम में रख के मैनेज करना है कंपल्सरी। तो वही है इसका ट्रबल था कि बहुत सारा कंपनी होता है कि वो होता है इंजन सीज, किस प्रकार होता है इंजन सीज। तो मैंने आपको बता दिया वीडियो में क्लैरिटी से कि 2TL नहीं डालने के कारण इंजन सीज होता है। बाकी आप लोग वीडियो में बने रहे, आपको ऐसा ही मटेरियल वीडियो लाते रहेंगे। तो कैसे फिटिंग करना है आपको वो भी दिखाइए। तभी के लिए बाय बाय।